हेलो दोस्तों, मेरे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। और ये आपके सामने एक मिनी स्पॉट वेल्डिंग मशीन है जो मैंने अपने घर पे ही बनाई थी। और इसको हम होममेड स्पॉट वेल्डिंग मशीन कहेंगे। ये माइक्रो ओवन के ट्रांसफार्मर से बनी है और इसमें एक मिनी डिजिटल टाइमर लगा रखा है जो मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया था। आपको जल्दी ही मेरे चैनल पे ये वीडियो आने वाली है बनाते हुए कि मैंने कैसे बनाई थी, और इसका लिंक भी दे दूंगा टाइमर का, ऑनलाइन का, कहाँ से मैंने ये परचेज़ किया था। वो वेबसाइट बहुत बढ़िया है। मैं सारे अपने प्रोडक्ट के जितने भी सामान वगैरह ख़रीदना होता है मैं इसी से ही ख़रीदता हूँ, ऑनलाइन के थ्रू ही। और आप देख सकते हैं काफ़ी छोटी है, ज़्यादा बड़ी भी नहीं है, और ये सामान आसान से मार्केट में मिल जाएगा आपको बनाने के लिए। धन्यवाद।